ये आराम खुल चुका है गाड़ी का और इसके बुश पूरे कट चुके हैं, क्योंकि अब रिप्लेस ही होंगे। ये देखिए आप, ख़त्म हो चुके हैं। ये भी कट चेक करवाएं, क्योंकि हमारे मैकेनिक जो हैं वो, तो ये भी चेंज कर दिए आप। तो ये भी एक, जी हाँ, उनमें कोई काम की जल्दी है नहीं, सुकून से काम करते हैं और अच्छा काम करते हैं। अब ये आराम फिट हो रहा है गाड़ी के अंदर, और इनकी ये जो बुशिंग है, ये जो आप देख सकते हैं, ये सब रिप्लेस हो गई है, तो नई डल चुकी है और इसकी फिटिंग हो रही है। काम करवाएं तो ये छोटी छोटी चीज़ों का भी ध्यान रखें, वो यही सही तरीका है।